हम लोग वहाँ जा रहे हैं, वो स्फीयर, वहाँ पर हमारा शो है, लेकिन हमने इतना महान रास्ता चुना है। फिर पीछे का एरिया, यहाँ से सारी गाड़ियाँ निकलती हैं, पार्किंग, सब होटलों की पार्किंग है ये पीछे। ऐसा लग रहा है चांद ज़मीन पर उतर आया है। स्फीयर लोकेटेड इन लास वेगस, दुनिया का सबसे महंगा और सबसे बड़ा एंटरटेनमेंट वेन्यू। बोले तो एक थिएटर जहां पर शॉर्ट फिल्म्स और म्यूजिक कॉन्सर्ट्स दिखाते हैं। इट इज 366 फीट हाई एंड 516 फीट वाइड। इसके चारों तरफ मिलियंस ऑफ LED लाइट्स लगी हैं, तभी तो ये रात में इतना जगमगाता है। It is the largest spherical building in the world at 875,000 square feet. इसमें 18,600 यानी कि 18,600 सीट्स हैं। इसको बनाने में $2.3 बिलियन का खर्चा आया है। We are entering into the sphere. यार ये तो देखने वाली जगह है। We are at the sphere, यहाँ पर हमने ऑलरेडी इतनी सारी पिक्चर्स लेनी है, लेकिन अभी भी ऐसा लग रहा है थोड़ी सी और ले लेते हैं, क्योंकि स्क्रीन पे चेंज हो रहे हैं। हाँ। डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, इस पे डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, क्या वर्ड है, चेंज हो रहा है। कुछ पहले एक एलियन आया था, अब एक ये कुछ कार्टून कैरेक्टर्स है, फिर बीच में स्फीयर लिखा हुआ था, बीच में एड्स भी आते हैं। दिस इज़ अ वेरी यूनिक प्लेस। यहाँ का एक्सपीरियंस लेने के लिए एक्चुअली में यहाँ पर आना पड़ेगा, बट वी विल ट्राई फ्रॉम आवर साइड कि हम आपको जितना एक्सपीरियंस इस वीडियो के थ्रू दे सकें देंगे। सो एक क्लोजअप लुक ऑफ द स्फीयर। ये ऐसे बहुत सारी लाइट्स हैं, कितनी हैं आई विल पुट द काउंट इन द डिस्क्रिप्शन और इन दिस वीडियो। ऐसी बहुत सारी लाइट्स हैं जो ये स्फीयर पे एनिमेशन बनाती हैं। अभी हमारा शो शुरू होने में 1 घंटा है, सो वी आर गोइंग बैक टू आवर होटल। You'll get some drinks and something, and then we will come back and see the show. So हम पहले यहाँ पर आए थे, प्लाजा एंट्री है, लेकिन हम विनीशियन में ठहरे हुए हैं। So the security guard was telling us that you can directly enter from Venetian to this sphere. ये है sphere and वो है Venetian. Venetian से निकल के सीधा Venetian is connected to the sphere. So हम ये वाले रास्ते से अंदर जा सकते हैं सीधा। अभी हम पीछे से कहीं से आए थे, so we will take these stairs and then we will go inside. ये stairs, इससे हम जाएंगे अपने होटल में वापस अंदर। हमारे हमें तो बताइए हमारे शो में कितना अभी टाइम है और हम कहाँ से आएंगे। हम 9:30 का शो देख रहे हैं और 9:30 का शो पे 9:30 ही दरवाजे खुलेंगे, तो अभी हम विनीशियन से आएंगे रिजॉर्ट से। मैं देख रही हूँ कि यहाँ पर व्हीलचेयर एक्सेसिबिलिटी है, तो हम मम्मी को ला सकते हैं, लेकिन व्हीलचेयर कहाँ से मिलेगी, प्रॉब्लम तो ये है। My mom had a fracture last year and was tired, but luckily for us, Sphere had a very good wheelchair service. Yeah, if you guys step on the different lights, you hear different things. Okay. तो यहाँ पर स्पीकर लगे हुए हैं, अगर आप डिफरेंट जगहों पे खड़े होगे आपको डिफरेंट आवाज़ सुनाई देगी, डिफरेंट म्यूजिक सुनाई देगी। Is this correct? How is that? Farnaz. Farnaz. Yeah. Thank you for spelling it for me, as this makes it quite easy for my database to pick up the letters and pronunciation. Inside you not only have an amphitheater, but you get a chance to interact with robots. ये कोई ऐसे वैसे रोबोट्स नहीं हैं। They are special AI robots, जो ना सिर्फ आपसे बात करेंगे, बट बातों ही बातों में आपसे बहुत कुछ सीख भी लेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जब हम यहाँ पर AI रोबोट को देख रहे थे, तब उसी वक्त उस रोबोट ने हमारे आगे खड़े एक बच्चे को देखा, जिसकी टी शर्ट पर एक बास्केटबॉल बनी थी। बस फिर क्या था, उसने उस बच्चे से इंटरैक्ट करना शुरू कर दिया। बास्केटबॉल से बात होते होते सॉकर की बातें शुरू हो गई।
और तब उस एआई रोबोट ने बोला, अगर मेरी लेग्स होती तो जरूर मैं आपके साथ सॉकर खेलती। I have detected a basketball on your sweatshirt. Basketball? Oh, that's neat. Yes, you. all the way Ha, down ha, ha. What is your name, my athletic friend? Just so she can see you a little bit. Nahan? Lahant. Is this better? Yep. Thank you, Lahant. In my opinion, I guess is not good enough. Hello, Lahant. My name is Aura. It is lovely to meet you. Hi, Aura. May I ask you, my friend, do you play basketball? Sometimes. Sometimes. And tell me, my friend, do you have a favorite sport that you partake in? Soccer, I guess. You enjoy soccer, is this correct? Yep. Perhaps. Once I am able to move my legs, you, my friend, can teach me how to play soccer. But until I develop motor function in my lower half, perhaps the only position on the soccer field that I would be beneficial as is the goalie. यहाँ पर अब एक प्रोजेक्टर लगा हुआ है, वो देखने जा रहे हैं। यहाँ पर अभी तक हमने 3 रोबोट्स देखे हैं और एआई वाले रोबोट जो आप उनसे जब बात करोगे तो आपसे सीखेंगे। एंड अभी हम एक प्रोजेक्टर देखने जा रहे हैं, दैट इज़ ऑल्सो प्रेटी कूल। ये है वो प्रोजेक्टर। ओह, दैट्स अ होलोग्राफिक थिंग? Yeah, that actually is the Holoplot. ओह, we are entering the sphere. Woo! आई थिंक इस मूवी को इस वीडियो में देखना बड़ा ऑर्डनरी लग रहा होगा, लेकिन अगर आप इस मूवी को स्फीयर के अंदर जा कर देखोगे, इट विल बी डेफिनेटली अ ब्रेथ टेकिंग एक्सपीरियंस। ज़मीन आसमान का फ़र्क है व्हेन यू वॉच दिस मूवी इन स्फीयर, अ स्क्रीन दैट सराउंड्स यू फ्रॉम एवरीवेयर, 16K display and amazing sound can only be experienced in Sphere. So I would definitely recommend, if possible, आप ये experience वहाँ जाके लीजिए। We gloried in the colors and the sounds and the shapes of all the lands and all the seas. और हमारे शो में टेक्निकल डिफिकल्टी हो गई है, इसकी वजह से हम रिफंड मांग रहे हैं और हमारी स्क्रीन में इतनी महंगी टिकटें लेने के बाद भी यहाँ पे टेक्निकल डिफिकल्टी हो गई है। बीच में से शुरू हो गई मूवी। क्या हो गया इन सबको? No, these guys are moving. But still, we grew. Cars have a
फिन है। So this is, ooh, Arya, look. I want to touch it. You wanna touch it? You like the show, Arya? Really? What do you like about the show? How it helped Earth? Yes, that was the message of the movie.